Hello student, I am Vijay Yadav from Shivrasingh Children Academy. Student, today's your subject is English. Today's your subject is English. And look here, today's your subject is English. And today's your topic is vowel sound A. Vowel sound A. Okay? So, let's start. Student, after learning vowels, today I will teach you vowel sound A by CBC pattern. Okay? आप ये सोच रहे हैं कि CBC पैटर्न क्या है? Okay? चलिए जानते हैं CBC पैटर्न क्या है? What is the meaning of CBC? CBC. Okay? Look, have a look. C for C, यहाँ पे C से हो जाएगा. C का मतलब हो जाएगा consonant. Consonant. प्लस B for यहाँ पे B से मतलब हो जाएगा आपका vowels. B for यहाँ पे हो जाएगा vowels. C for consonant हो जाएगा. B for यहाँ पे हो जाएगा vowels प्लस C for again C है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा consonant. ये हमारा आज का पैटर्न है. हम इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग vowel sound A पढ़ेंगे. ओके? पहले जो होगा वो हमारा क्या होगा? फर्स्ट क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट है. देन आफ्टर वॉवेल्स. इसके बाद क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट. ओके? फर्स्ट क्या है? कॉन्सोनेंट, वॉवेल्स, देन आफ्टर कॉन्सोनेंट अगेन. ये हमारा सीबीसी पैटर्न हो गया. ओके? तो चलिए देखते हैं इस पैटर्न के अकॉर्डिंग कैसे वॉवेल साउंड को पढ़ेंगे. लुक हियर, हैव अ लुक. C A T, कैट. जैसे कि हमने ये वर्ड लिखा है यहाँ पे CAT, कैट. ओके? अब इसमें हम देखते हैं कि ये वॉवेल सीबीसी पैटर्न कैसे फॉलो हो रहा है. लुक, C4 हो गया आपका. C यहाँ पे क्या है? कौन सा वर्ड है? कौन सा अल्फाबेट है? C मीन्स हो गया आपका यहाँ पे कॉन्सोनेंट. A क्या है आपका? वॉवेल. एंड T क्या है आपका? कॉन्सोनेंट. C वॉवेल, कॉन्सोनेंट. A वॉवेल एंड T कॉन्सोनेंट. ठीक है? ये आपका सीबीसी पैटर्न हो गया. चलिए फिर शुरू करते हैं हम. लेट्स स्टार्ट. और सारे वर्ड्स हम रीड करेंगे. फर्स्ट जैसा कि आप देख रहे हैं CAT, कैट. ओके? तो यहाँ पे वॉवेल साउंड क्या आ रहा है आपका? ए. वॉवेल साउंड ए. क ए ट, कैट. ओके? CAT, कैट. यहाँ पे कौन सा साउंड आपको सुनाई पड़ रहा है? कैट. लिसन केयरफुली. कैट, कैट. एट सुनाई पड़ रहा है ना? एट. तो कौन सा साउंड है यहाँ पे? कौन सा साउंड यूज हो रहा है? ए. एट. ए एट. CAT, कैट. ओके? नेक्स्ट है आपका बैट. BAT, बैट. तो यहाँ पे वॉवेल साउंड कैसे? एट आ रहा है ना? BAT, बैट. BAT, बैट. ठीक है? यहाँ पे कौन सा साउंड यहाँ पे सुनाई पड़ रहा है आपको? कौन सा साउंड सुनाई पड़ रहा है? एट की स्पेलिंग मतलब ए की साउंड सुनाई पड़ रही है यहाँ पे आपको. तो यहाँ पे आप ए वॉवेल साउंड कौन सा सुनाई पड़ रहा है आपको? ए. ओके? तो हम आज क्या पढ़ रहे हैं? वॉवेल साउंड ए के बारे में पढ़ रहे हैं बाय सीबीसी पैटर्न. ओके? सीबीसी पैटर्न के अकॉर्डिंग हम वॉवेल साउंड ए पढ़ रहे हैं. ओके? नेक्स्ट वर्ड है आपका बैट हो गया. रैट. RAT, रैट. ठीक? अब इसका साउंड आप ध्यान से सुनेंगे. R A T, R A T, RAT, रैट. R A T, एट, रैट. RAT, रैट. कौन सा साउंड तो आपको यहाँ पे सुनाई पड़ रहा है? ए वॉवेल साउंड सुनाई पड़ रहा है. ओके? नेक्स्ट है आपका मैट. MAT, मैट. MAT, मैट. MAT, मैट. तो यहाँ पे कौन सा वॉवेल साउंड आपको सुनाई पड़ रहा है? ए. MAT, मैट. MAT, मैट. MAT,
करते हैं वॉवेल साउंड को, वॉवेल साउंड ए को और अच्छे से जानने के लिए, सुनने के लिए, पहचानने के लिए। नेक्स्ट वर्ड है आपका फैन। नेक्स्ट वर्ड है आपका फैन। यहाँ पे देखिए हम बिल्कुल सीधी सी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। आपका फर्स्ट वर्ड क्या है, फर्स्ट जो है वो कॉन्सोनेंट है, देन वॉवेल, देन कॉन्सोनेंट। ओके, तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्या है, कॉन्सोनेंट, वॉवेल, देन कॉन्सोनेंट। ओके, अब यहाँ पे इसको हम रीड करेंगे, प्रोनाउंसिएट करेंगे, आप इसको ध्यान से सुनेंगे। फ ए न, फ ए न, फैन। ओके, एफ ए एन, फैन, एफ ए एन, फैन। तो यहाँ पे वॉवेल साउंड ए सुनाई पड़ रहा है ना, फैन। अब यहाँ पे देखिए सी ए टी, कैट, एट, एफ ए एन, फैन, एन, ए मतलब ए वॉवेल साउंड आपको सुनाई पड़ रहा है ना दोनों में। तो यहाँ पे हम वॉवेल साउंड क्या सुनाई पड़ रहा है, ए मतलब ए। ओके, नेक्स्ट है आपका मैन, एम ए एन, म ए न, म ए न, मैन, एम ए एन, मैन, एन। ओके, तो यहाँ पे हमें कौन सा वॉवेल साउंड सुनाई पड़ रहा है, एन। ओके, नेक्स्ट है हमारा वैन, वी ए एन, वैन। ओके, अब इसको हम कैसे प्रोनाउंसिएट करेंगे, फोनिक साउंड के अकॉर्डिंग, वो ए न, वो ए न, वैन, वी ए एन, वैन। वॉवेल साउंड ए, यहाँ पे कौन सा वॉवेल साउंड सुनाई पड़ा आपको, ए मीन्स ए। ओके, नेक्स्ट है आपका पेन, पी ए एन, पेन, पी ए एन, पेन, प ए न, पेन। ओके, प ए न, पेन। तो यहाँ पे कौन सा वॉवेल साउंड सुनाई पड़ा आपको, ए। ओके, नेक्स्ट और ये वर्ड्स हम यूज करेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका टी ए पी, टैप, टी ए पी, टैप। और इसको हम फोनिक साउंड में कैसे रीड करेंगे, ट ए प, टैप, ट ए प, टैप। ठीक है, टी ए पी, टैप, ट ए प, टैप। ओके, वॉवेल साउंड कौन सा सुनाई पड़ा यहाँ पे हमें, ए, ठीक है, फर्स्ट कॉन्सोनेंट, वॉवेल, देन कॉन्सोनेंट। ओके, नेक्स्ट है हमारा कैट, सी ए पी, कैट, सी ए पी, कैट। ओके, तो यहाँ पे हमें कौन सा वॉवेल साउंड सुनाई पड़ रहा है, ए। चलिए रीड करते हैं, क ए प, कैट। हाँ, सी ए पी, कैट। कौन सा वॉवेल साउंड है, ए। कौन सा वॉवेल साउंड है यहाँ पे, ए मतलब ए। ओके, नेक्स्ट है हमारा मैन, एम ए पी, एम ए पी, मैन। ओके, कौन सा नेक्स्ट हमारा मैन, एम ए पी, मैन, म ए प, मैन, म ए प, मैन। वॉवेल साउंड कौन सा है, ए, मैन, एम ए पी, मैन। नेक्स्ट है हमारा गैप, जी ए पी, जी ए पी, गैप, जी ए पी, गैप। इसको फोनिक साउंड में रीड करते हैं, ग ग ए प, गैप, ग ए प, गैप। ठीक है, जी ए पी, गैप, वॉवेल साउंड ए। ओके, चलिए इसमें हम कुछ और वॉवेल साउंड यूज करते हैं। ज्यादा वर्ड्स यूज करेंगे तो आपको इजीली समझ में आएगा वॉवेल साउंड ए के बारे में, कि कैसे आपको रीड करना है और कैसे आप पहचानेंगे कि यहाँ पे कौन सा वॉवेल साउंड
आपने यूज किया। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड है आपका बैग। BAG, BAG, बैग। अब इसे हम रीड करेंगे। चलिए, बैग, बैग, BAG, बैग, एग। कौन सा साउंड आपको सुनाई पड़ रहा है? एग, बैग, एग। तो यहाँ पे वॉवेल साउंड आपका क्या हो जाएगा? ए। वॉवेल साउंड क्या हो जाएगा आपका? ए। ठीक, नेक्स्ट है आपका टैग। TAG, TAG, एग, टैग, TAG, टैग। कौन सा वॉवेल साउंड आपको सुनाई पड़ रहा है? एग, एग, एग मतलब ए। ओके, नेक्स्ट है आपका कैट के बाद है आपका रैग। RAG, रैग, RAG, रैग। ओके, चलिए पढ़ते हैं। रैग, RAG, रैग। वॉवेल साउंड एग, एग, वॉवेल साउंड एग, ए। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा वैग। WAG, वैग, WAG, वैग, WAG, वैग। ओके, तो यहाँ पे वैग, वैग, WAG, वैग, वॉवेल साउंड एग। ओके, रीड अगेन। BAG, बैग, TAG, टैग, RAG, रैग, WAG, बैग। ओके, तो एग, यहाँ पे वॉवेल साउंड हम ए सुनाई पड़ रहा है आपको? एग, तो वही आपका वॉवेल साउंड ए हो गया। ओके, नेक्स्ट वर्ड हम कुछ और वर्ड्स यूज करेंगे, जैसे रेड हो गया आपका सैड, SAD, सैड, सैड, SAD, सैड, एड, एड। वॉवेल साउंड कौन सा सुनाई पड़ रहा है? एड, एड, सैड। फर्स्ट हमारा कॉन्सोनेंट, वॉवेल है कॉन्सोनेंट। तो यहाँ पे हमें वॉवेल साउंड कौन सा सुनाई पड़ रहा है? प्रोनाउंसिएशन में, जब हम इसको वर्ड्स को प्रोनाउंसिएट कर रहे हैं सैड, तो वॉवेल साउंड में कौन सा? एड, ए सुनाई पड़ रहा है। तो वॉवेल हमारा यहाँ पे साउंड कौन सा है? ए। ओके, SAD, सैड। नेक्स्ट है हमारा सैड के बाद पैड, PAD, पैड, एड। इसमें वॉवेल साउंड कौन सा सुनाई पड़ रहा है हमें? ए, एड, पैड, पैड, पैड। ओके, नेक्स्ट वर्ड हमारा जो है लैड, LAD, लैड। ओके, LAD, लैड। से रीड करेंगे हम लैड, लैड, LAD, लैड। वॉवेल साउंड ए, वॉवेल साउंड ए। नेक्स्ट है हमारा जो लास्ट है डैड, DAD, डैड, DAD, डैड। ओके, रीड विद मी। D, डैड। वॉवेल साउंड ए। रीड अगेन। BAG, बैग, TAG, टैग, RAG, रैग, WAG, वैग, SAD, सैड, PAD, पैड, LAD, लैड, DAD, डैड। ओके, समझ में आपको? वॉवेल साउंड हमारा इसमें कौन सा था? ए। ओके, तो CH, कैट। वॉवेल साउंड एक बार फिर से सुनिए ध्यान से। CH, कैट, एट। वॉवेल साउंड कौन सा सुनाई पड़ा आपको? ए। ओके, तो CH, कैट, RAT, रैट,
MAT मैट, BAT बैट, ओके। नेक्स्ट है हमारा FAN फैन, FAN फैन, BAN बैन, FAN फैन, MAN मैन, एंड PAN पैन। सब में कौन सा वॉवल साउंड, जितने भी वर्ड्स हम यूज कर रहे हैं सब में कौन सा वॉवल साउंड सुनाई पड़ रहा है आपको? सब में आपको ए वॉवल साउंड सुनाई पड़ रहा है, ओके। नेक्स्ट हम एक कुछ और जो वर्ड्स यहाँ पे राइट कर चुके हैं उनको फिर से रिपीट करेंगे, ध्यान से सुनिए आप उसे। TAP टैप, ओके, CAP कैप, ओके, MAP मैप, ओके, GAP गैप, GAP गैप। तो इसमें गैप, मैप, टैप, सब में कौन सा वॉवल साउंड सुनाई पड़ रहा है? ए सुनाई पड़ रहा है ना वॉवल साउंड नहीं, तो वही हमारा हो जाएगा साउंड ए, ओके। फिर से चलिए एक बार रीड करते हैं। BAG बैग, TAG टैग, RAG रैग, WAG वैग, SAD सैड, एड। बोल रहे हैं ना हम ए साउंड, ए सुनाई पड़ रहा है आपको, क्लियर ना? PAD पैड, PAD पैड, LAD लैड, ओके, DAD डैड। समझ में आ रहा है आपको? तो जो एग्जाम्पल्स हम आपको, जो वर्ड्स आपको मैंने बताए उसको आप घर पे एक बार फिर से रिपीट करिएगा। आप अपनी बुक्स ओपन करेंगे, बुक में आप बुक ओपन करेंगे इंग्लिश की बुक, तो आपकी बुक में आपको वॉवेल साउंड ए दिखेगा, तो आप उसे घर पे जो आपके वर्ड्स है उसको घर पे प्रैक्टिस करेंगे, आप उन्हें रीड करेंगे, ज्यादा से ज्यादा रीड करेंगे, तो आपको वॉवेल साउंड समझने में बहुत इजी होगा, ओके। तो आपका जो आज का टॉपिक था वो हमारा था साउंड, वॉवेल साउंड, साउंड ऑफ वॉवेल ए, ओके। तो हम आज क्या सीख रहे हैं यहाँ पे? वॉवेल साउंड ए, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा कैट से शुरू, कैट, बैट, मैट, मैट, टैप, ओके। ये सारे वर्ड्स आपको, जितने भी वर्ड्स मैंने दिए आप उनको रिपीट करिए घर पे, इनको रिवाइज करिए, इनको रीड करेंगे लाउडली घर पे, तो ये आपको वॉवेल साउंड ए बहुत इजीली आपको लर्न हो जाएगा, और आप उसको फिर कोई भी वर्ड्स होंगे आप उनको इजीली समझ लेंगे कि कौन से वर्ड्स, जो भी कोई वर्ड दिया है उसमें कौन कॉन्सोनेंट है, कौन वॉवेल है। वॉवेल हमारे आप जानते हैं जैसा कि A-E-I-O-U हमारे वॉवेल्स हैं, ओके, जानते हैं आप, इसको रिवाइज भी कर चुके हैं, इसको लर्न भी कर चुके हैं, आपको आता भी है, आपकी वीडियोस भी मेरे मुझ तक आई हैं, आप मुझको रीड करके और लर्न करके आपने ऑडियो वीडियो मेरे पास भेजे हैं, तो वॉवेल्स आपको आता ही है। अब वॉवेल साउंड हमारा स्टार्ट हो चुका है, तो वॉवेल साउंड आज हमारा फर्स्ट वॉवेल साउंड क्या था? ए। फर्स्ट वॉवेल साउंड हमारा क्या है? ए। तो आज हमने कुछ वर्ड्स जो पढ़े उसमें हमें कौन सा वॉवेल साउंड सर्च करना था? ए। तो ए के बारे में हम जाने, ओके। आप इसको घर पे रीड करेंगे, लर्न करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।